नमस्कार दोस्तों, मैं हूं फार्मासिस्ट योगेश कुमार और आपका मेरे यूट्यूब चैनल फार्मेसी हेल्थ केयर में बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने टिक्सलिक्स कफ ड्रॉप का रिव्यू देने जा रहा हूं। ये जो कफ ड्रॉप है ये एबट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड ने बनाया है। बहुत ही अच्छी इसकी पैकिंग है और इस कफ ड्रॉप की अगर बात करें, ये कफ ड्रॉप आपको मार्केट से किसी भी मेडिकल स्टोर से लगभग 70 रुपीज़ में आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। टिक्सलिक्स कफ ड्रॉप की अगर बात करें, इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट मिले हैं, तो इसमें डेक्सट्रोमेथॉर्फॉन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनेमिन मैलिएट जो साल्ट हैं वो इसमें मिलाए गए हैं, जिससे ये कफ ड्रॉप बना है। और इस कफ ड्रॉप के लिए मैंने कंप्यूटर पर एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार किया है, तो आइए इस प्रेजेंटेशन को देखते हैं। टिक्सलिक्स कफ सिरप 60 ml। इंग्रेडिएंट डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनेमिन मैलिएट। इस कफ ड्रॉप में डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन और हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनेमिन मैलिएट जो ड्रग हैं वो इसमें मिलाई गई हैं। वर्किंग मेथड। टिक्सलिक्स जो कफ ड्रॉप है ये एक चिल्ड्रन कफ सिरप है। इट कंटेन्स डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन हाइड्रोक्लोराइड। इस सिरप में डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन हाइड्रोक्लोराइड मिला है। इट इज़ सिंथेसाइज्ड ओपियोइड एनाल्जेसिक। ये एक सिंथेसाइज्ड ओपियोइड एनाल्जेसिक है। इट इज़ नॉट हैबिचुएटिंग सब्सटेंस। ये एक है नॉट हैबिचुएटिंग, यानी इससे आदत नहीं पड़ती है। इट सप्रेस द कफ, और ये जो है कफ को, खांसी को कंट्रोल करता है। इट्स इफेक्ट्स लाइक कोडीन, और इसका जो इफेक्ट है कोडीन के जैसा है। इट डज नॉट प्रोड्यूस कॉन्स्टिपेशन, और ये कॉन्स्टिपेशन को, कब्ज को प्रोड्यूस नहीं करता है। क्लोरफेनेमिन मैलिएट इज एन एंटी हिस्टामिन। दोस्तों, जो क्लोरफेनेमिन मैलिएट इसमें ड्रग मिली है ये एक एंटी हिस्टामिन ड्रग है। इट इज़ यूज टू रिलीव सिम्टम्स ऑफ एलर्जी, और ये जो ड्रग है वो एलर्जी के सिम्टम्स को रिलीव पहुंचाती है। हे फीवर एंड कॉमन कोल्ड में भी इस ड्रग को यूज़ किया जाता है, क्लोरफेनेमिन मैलिएट को। डोज। दिस सिरप कैन टेक इन द अमाउंट ऑफ 2.5 ml। इस कफ सिरप को हम 2.5 ml के अमाउंट में 3 टाइम्स ए डे, बच्चों को 3 टाइम दे सकते हैं। चिल्ड्रन अबव 5 ईयर, जो बच्चे 5 साल के ऊपर के हैं, कैन टेक 5 ml 3 टाइम्स इन अ डे। वो इस सिरप को 5 ml के अमाउंट में 3 बार सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। दिस सिरप शुड टेक विद ल्यूकवार्म वाटर। और ये जो सिरप है इसे हल्के गर्म पानी के साथ में लिया जाए तो बहुत ही बेहतर रहता है। यूज़। टिक्सलिक्स इज एन एंटी कफ सिरप। टिक्सलिक्स जो है एक एंटी कफ सिरप है, खांसी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इट इज़ यूज्ड इन ड्राई कफ फॉर चिल्ड्रन, और ये सूखी खांसी में बच्चों को दिया जाता है। दिस सिरप कैन टेक बिफोर टेकिंग फूड और विदाउट फूड। इस सिरप को हम खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं और विदाउट फूड, यानी भोजन यानी बिना भोजन, यानी खाली पेट भी इस सिरप को हम बच्चों को दे सकते हैं। कंपनी की अगर बात करें, एबट हेल्थ केयर प्राइवेट ने इस सिरप को बनाया है। प्रेगनेंसी सेफ्टी इंडेक्स की अगर बात करते हैं, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन क्लासीफाई इन द कैटेगरी सी। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फॉन कैटेगरी सी के अंदर जाता है। इट मीन्स दिस ड्रग इज नॉट सेफ फॉर प्रेग्नेंट वुमेन। ये जो ड्रग है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए सेफ नहीं है। क्लोरफेनेमिन मैलिएट क्लासीफाई इन द कैटेगरी बी। इट मीन्स देयर इज नो एविडेंस ऑफ साइड इफेक्ट ऑन फॉइटस ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन। इस कैटेगरी की जो ड्रग हैं उनका प्रेग्नेंट वुमन पर कोई साइड इफेक्ट का प्रमाण नहीं है। सो दिस सिरप इज़ अनसेफ फॉर प्रेग्नेंट वुमन। तो ये जो सिरप है इससे प्रेग्नेंट वुमन के लिए कुछ ज़्यादा सेफ नहीं समझा जाता। तो ये जो कफ सिरप है इसे हम जो प्रेग्नेंट नहीं है लेडी उन्हें दे सकते हैं और सभी को दे सकते हैं, और कफ जो कंट्रोल करने के लिए एक ये अच्छा सिरप है। अंत में मैं अपने सभी मित्रों से इस YouTube चैनल को, फार्मेसी हेल्थ केयर को सब्सक्राइब करने का बारे में रिक्वेस्ट करता हूँ। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और
जो इस वीडियो को लाइक करें, तो जिससे क्या है मुझे मालूम चलता रहे कि जो मैं कर रहा हूँ वो मैं सही कर रहा हूँ और सही नॉलेज आप तक पहुँच रही है और आप उस नॉलेज को जान पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं और आपको ये वीडियो मिल जा रहा है। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो कंप्लीट करने जा रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों।